नमस्कार। मुकुंदा आयुर्वेद की मिस्टिक सीरीज में आप सबका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे शब्द या तो साउंड के बारे में। तो साउंड, गुड साउंड, बैड साउंड और वो ही वाइब्रेशन हमें कैसे इफ़ेक्ट करते हैं, या तो क्या इफ़ेक्ट करते भी हैं या नहीं करते हैं। तो इसके बारे में हम क्या जानते हैं। आजकल हम बहुत लोग बुद्ध शुद्धि के बारे में बात करते हैं, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हमारा शरीर जो है वो पंचभूतात्मक है, या तो हम ये भी कह सकते हैं कि हमारे आसपास जो भी है वो सब कुछ पंचभूतात्मक है। तो ये पंच महाभूत आए कहाँ से और वो हमारे हेल्थ को कैसे इफ़ेक्ट करते हैं। जो चीज़ जिस चीज़ से बनी है उसी चीज़ में अगर गड़बड़ी आ जाए तो ज़रूर वो चीज़ में भी गड़बड़ी आती है। सेम वे, अगर तो हमारा शरीर पंचमहाभूत से बना है तो हमारे बॉडी में जो पंचमहाभूत है उसमें गड़बड़ होने से हमारी हेल्थ बिगड़ेंगी ही बिगड़ेंगी। तो हम बात करते हैं कि आयुर्वेद के ऋषि मुनियों कैसे बोलते हैं कि ये पंचमहाभूत आए कहाँ से। तो पंचमहाभूत की उत्पत्ति हुई है पंच तन्मात्रा से। तो आप सब पूछेंगे ये पंच तन्मात्रा है क्या। पंच तन्मात्रा ये है कि हमारी जो 5 इंद्रियां है उससे जो भाव हमें अनुभव होते हैं उसे हम बोलते हैं शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध। तो ये सब जो है, ये पांचों का जो सूक्ष्म भाव है, अति सूक्ष्म भाव है, उसे बोलते हैं पंच तन्मात्रा, जो कि हमें बहुत मुश्किल से अनुभव होती है या बहुत सूक्ष्म है। तो यही पंच तन्मात्रा का सबसे पहला भाव है शब्द। जब ब्रह्मांड की उत्पत्ति प्रभु परमात्मा ने की तब उसमें सिर्फ शब्द मौजूद था, जिसे हम ओमकार, वाइब्रेशन, ओमेन, आमेन ऐसे कुछ भी नाम से जानते हैं। तो वही शब्द से आकाश महाभूत की उत्पत्ति हुई। अभी आगे आगे हम बात करते हैं। तो यही शब्द में जब स्पर्श के भाव आया तो उससे वायु महाभूत उत्पन्न हुआ। तो हम ये बोल सकते हैं कि वायु जो है वो शब्द और स्पर्श से बना है, या तो हम ये भी बोल सकते हैं कि वायु में अपने आप में आकाश महाभूत समाहित है। आगे उसी में रूप तन्मात्रा जुड़ने से तेज या तो अग्नि की उत्पत्ति हुई। तो अग्नि जो है वो शब्द, स्पर्श और रूप से बनी है, और अग्नि में वायु और आकाश महाभूत की मात्रा भी रही है या तो निहित है। और आगे उसमें रस को जुड़ने से जल महाभूत की उत्पत्ति हुई। तो हम ये बोलते हैं कि जल जो है वो शब्द, स्पर्श, रूप, रस ये तन्मात्रा से बना हुआ है। उसी में आगे जाके गंध मिलने से पृथ्वी महाभूत की उत्पत्ति हुई। तो शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध ये 5 के मिलने से पृथ्वी महाभूत होते हैं। तो यही सब मिला के पंच महाभूत बनते हैं। तो हम अभी ये तो जान गए कि जो शब्द है वो हमारे 5 महाभूत में समाहित है। मतलब कि अगर तो शब्द या तो साउंड की गड़बड़ी होने से हमारे 5 महाभूत इम्बैलेंस हो सकते हैं। तो ये शब्द वो कैसे गड़बड़ होते हैं या शब्द किसे बोलते हैं। तो क्या हम बिल्कुल आवाज़ नहीं होने से हम क्या ठीक रह सकते हैं? नहीं, हमें जो सुनाई नहीं देते हैं वैसे भी आवाज़ हमारे आसपास रहे हुए होते हैं। और बिल्कुल शांति में भी आजकल हम जैसे कि बहुत सारे उपकरण यूज़ करते हैं, मोबाइल, एसी, टीवी, पंखा या तो फिर रेफ्रिजरेटर, अगर हम सब कुछ बंद कर दें तो भी कुछ ना कुछ साउंड्स तो हाई फ्रीक्वेंसी साउंड्स तो हमारे शरीर को असर करते ही करते हैं। तो हमारे शरीर को, हमारी हेल्थ को साउंड से क्या होता है। तो सबसे पहले तो हम गुड साउंड और बैड साउंड की बात करेंगे। तो जो हार्मफुल साउंड है वो क्या क्या है।
तो ट्रैफिक का नॉइस है, लाउड म्यूज़िक, एब्यूजिव वर्ड्स, ह्यूमन नॉइस, कॉन्स्टेंट नॉइस जो कि हमारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट से आते हैं, ये सब, या तो एक्सट्रीमली लो पिच साउंड जो कि मोबाइल के वाइब्रेशन से या तो और किसी दूर दूर के आवाज़ से, इलेक्ट्रॉनिक्स जो ट्रांसफार्मर है या तो कोई भी उपकरण है, मोबाइल टावर से, वहाँ से जो लो पिच वाइब्रेशंस निकलते हैं या हाई फ्रीक्वेंसी के वाइब्रेशन निकलते हैं जो बिल्कुल ही हमारी जो ऑडिबिलिटी है उसके बीच में नहीं आते हैं, ये सब भी हमारी हेल्थ को इफ़ेक्ट करते हैं, जिसे हम हार्मफुल नॉइस कह सकते हैं। तो अभी हम बोलेंगे कि हेल्दी साउंड्स क्या है। तो ऑल नेचुरल साउंड्स जो है वो हेल्दी साउंड्स है, जैसे कि बर्ड्स की आवाज़, जैसे कि मंद मंद हवा आ रही है या तो हवा की आवाज़, झरने की आवाज़, नदियों की आवाज़, समुंदर किनारे जो आवाज़ आती है वो, स्वीट सा म्यूज़िक जो हमें अच्छा लगता है वो, स्वीट वर्ड्स, चैंटिंग्स जो कि हर धर्म में मौजूद है, बर्ड का वॉइस, पवित्र मंत्र, या तो हम लोग जिसे कुछ भी म्यूज़िक नहीं आते वो कुछ गुनगुनाते हैं, उसी से भी उसको खुशी मिलती है। तो ये सारे जो साउंड्स हैं उसे हम हेल्दी नॉइस कहते हैं या तो हेल्दी साउंड्स कहते हैं। तो अभी हम सोचते हैं कि जो बैड वॉइस है उससे हमें क्या क्या होता है। तो सबसे पहले जो अनहेल्दी नॉइस है वो हम उससे हमारा आकाश महाभूत है वो प्रभावित होता है, जिससे हमें ज़्यादा तो फर्क नहीं दिखता है, पर उससे वायु प्रकोपित होता है। जब वायु प्रकोपित होता है तो वायु और आकाश दोनों की अशुद्धि से नॉइस इंड्यूस हियरिंग लॉस होता है, जिससे कि आज हम लोग बोलते हैं कि हमारी कर्णेंद्रिय ठीक है, पर हमारी उसकी जो हियरिंग की फ्रीक्वेंसी है वो कुछ ना कुछ डिस्टर्ब तो होती ही है। उससे हम नॉइस इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस बोलते हैं, जो आगे जाके हमें ज़्यादा तकलीफ देते हैं। दूसरा होता है हाई ब्लड प्रेशर होता है, हार्ट डिसीज़ होते हैं, लाउड नॉइसेस से स्लीप डिस्टर्ब होती है। फिर एक टाइप का स्ट्रेस आता है हमारे में, जो है वो लोअर कॉन्फिडेंस लेवल हो जाता है और हम डर से जाते, एकदम से जब ज़ोर से साउंड आता है तो एक डर की भावना भी आती है। तो ये सब चीज़ें और वायु के रिलेटेड जो भी चीज़ है वो साउंड के गड़बड़ होने से भी होती है। और अभी तो ये नोट भी किया गया है कि जो लोग एयरपोर्ट के आसपास रहते हैं उसमें हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट डिसीज़ सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये साउंड्स को इम्प्रूव करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले सॉलिट्यूड, दिन का कुछ न कुछ भाग, माने कुछ ही मिनट क्यों ना हो, हमें एकांत में बितानी चाहिए। हम हर किसी को कुछ ना कुछ टाइम ऐसा चाहिए कि जिस टाइम में उसके आसपास कोई ना हो, वो अपने आप की ही कंपनी एंजॉय करे। जहाँ तक हो सके हमें टीवी, वीडियोस या मोबाइल से का इस्तेमाल कम करना चाहिए। और चैंटिंग, हम सब तो म्यूज़िक नहीं जानते हैं, पर चैंटिंग तो हर धर्म में बोला है। हम कुछ न कुछ मंत्र का चैंटिंग करते हैं। अगर तो हम धर्म में नहीं बोलते मानते हैं तो हम कोई ना कोई म्यूज़िक गुनगुनाए या नहीं तो कोई म्यूज़िक सुने, जो भी हमें प्रिय है ऐसा म्यूज़िक हमें दिन में कुछ ना कुछ टाइम तो सुनना ही चाहिए। और नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना, दिन में एक सम टाइम्स एटलीस्ट 15 मिनट हमें नेचर के साथ रहना चाहिए। अगर तो वो अर्ली मॉर्निंग है तो वो बेस्ट है। अगर तो हम ये भी नहीं कर सकते, क्योंकि शहरों में रहने वाले लोग ज़्यादातर नॉइस पोल्यूशन से ज़्यादा परेशान होते हैं, तो हमें महीने में कम से कम आधा दिन, वो भी या तो फिर 2-3 महीने में कुछ टाइम कुछ ऐसी जगह पे जाके एकांत में बिताना चाहिए जहाँ पे वन है,
नदी है, समुंदर का किनारा है, नहीं तो पहाड़ियाँ है। मतलब कि हमें नेचर के बीच कुछ टाइम स्पेंड करना चाहिए। इससे भी आगे एक बात बोलती है कि कुछ टॉक्सिक लोग होते हैं जो हमारी बॉडी को डिस्टर्बेंस करते हैं। जैसे कि एब्यूजिव पीपल होते हैं, जो बात बात पे लोगों की मजाक उड़ाते हैं, या तो फिर उसको वर्ड से हर्ट करते हैं। सिंपल बात करें तो महने या टोने मारते हैं। ये सब चीज़ें भी इंसान की हेल्थ को बहुत बुरी तरीके से इफ़ेक्ट करते हैं, जिससे डिप्रेशन आता है। डिप्रेशन से हाई ब्लड प्रेशर से स्लीप डिस्टर्बेंस, हार्ट अटैक, स्ट्रोक, ऐसी बहुत सारी बीमारियां आती है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सब लोग यही सब चीज़ों से परहेज करें। कुछ टाइम कामनेस में बिताए, या तो सॉलिट्यूड में रहे, एकांत में रहे। अगर बोले तो भी जो लोगों के साथ आप अच्छे से बात कर सकते हैं, या तो अच्छे वर्ड की आप ले कर सकते हैं, ऐसे ही लोगों से संबंध रखें। ओमकार का चैंटिंग करें। कुछ टाइम के लिए आप अपने कानों को बंद करके आप बैठे, तो एकदम से ज़ोर से ये कान दबा के बैठने से हमें इनर साउंड सुनाई देते हैं। जो इनिशियली ये साउंड्स कुछ भी हो सकते हैं। हमारी जो आंतों की साउंड हो सकती है, हमारी बॉडी में जो फ्लूइड्स होते हैं उसके साउंड्स होते हैं, हमारी बॉडी में जो वायु बहता है उसका साउंड्स होते हैं, हमारे हार्ट बीट होते हैं, या तो हम जो श्वासोच्छ्वास लेते हैं उसके साउंड्स हो सकते हैं। पर सिर्फ अपना साउंड सुनने की कोशिश करें। ये भी तो एक थेरापी है, क्योंकि हमारे अंदर जो शब्द रहा है वो भी एक म्यूज़िक का स्वरूप है। जहाँ तक हो सके छोटा कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखें। अपने आप के साथ समय व्यतीत करें, नेचर में जाए, अपने आसपास शब्द को शुद्ध करें और अपनी हेल्थ ठीक रहे। अगर तो आपको मेरी बात पसंद आई है तो आप हमारी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।